नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि लैन केबल कैसे बनाते हैं। प्लीज वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप देख सकते हो हमारे पास एक कैट 6 जो है लैन केबल है। मैं आपको दिखा देता हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पे कैट 6 लिखा हुआ है। एक कटर है, एक क्रिम्पिंग टूल है, 2 RJ45 कनेक्टर है। हमने एक साइड पहले से हमने केबल में RJ45 कनेक्टर हमने पंच कर रखा है। दूसरे साइड हम RJ45 कनेक्टर जो है वो हम इसमें कनेक्ट करेंगे। चलिए हम इसको सबसे पहले हम इस क्रिम्पिंग टूल के मदद से हम इसको हम ऊपर से हम कट कर लेते हैं। तो आप इस प्रोसेस को फॉलो करके आप भी अपने घर में या अपने ऑफिस में कैट 6 या लैन केबल आप बना सकते हो। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें।